धर्मपत्नी, बाहर बहुत ही तेजी से तूफान आ रहा है। यह देखो कितना भयानक तूफान है। अब हम कैसे बच पाएंगे? हमारी गाड़ी हवा में उड़ जाएगी। अरे नहीं, जिसका डर था वही हुआ। बच्चों, जल्दी जल्दी गाड़ी की खिड़कियाँ और कांच बंद करो। हमें यहाँ से निकलना होगा। जितना भी सामान है सब गाड़ी में रख लो। हमारा घर तो पहले ही बाढ़ में डूब चुका है। ये गाड़ी ही अब हमारा आखिरी सहारा है। इसे भी कुछ हो गया तो हम कहाँ रहेंगे? तुम पापा जी को देख कर आओ। तूफान आ रहा है बच्चों, जल्दी जल्दी गाड़ी के अंदर चलो। अरे नहीं, ये गेट तो लॉक हो गया। हे भगवान, अब क्या करें? हमने सारी खिड़कियाँ और कांच भी लॉक कर दिए हैं। हमने अंदर से